अगर आपके भी उठते बैठते हड्डियों से खटखट की आवाज़ें आ रही हैं, कैल्शियम की कमी है, जोड़ों में दर्द रहता है, साथ ही साथ आपको लुब्रिकेंट की कमी है, तो ऐसे में बहुत ही इफेक्टिव आज आपके साथ प्रोटीन पाउडर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे 2 से 3 इंग्रेडिएंट्स के साथ आपके साथ ये रेसिपी बनाना है और बहुत ईजी इसको बनाना, कोई भी झंझट नहीं है। तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा कि इस पाउडर को हम कैसे घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। तो इस पाउडर को बनाने के लिए सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए हैं वो है भुना हुआ चना। आपको काले चने का ही यूज़ करना है, ये मार्केट में बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है सफ़ेद तिल, ये देखिए सफ़ेद तिल मैंने लिया है। और उसके बाद यहाँ पे मीठे के लिए मैंने यूज़ किया है जैगरी। जैगरी हमारे लिए कितना ज़्यादा बेनिफिशियल है ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप डिटेल में जानना चाहती हैं तो वीडियो में बने रहिए, इसमें मैं आपको बताऊंगी कि जैगरी हमारे लिए कितना ज़्यादा इफेक्टिव है। तो इन सभी को मिला के बस सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स के साथ आपको ये पाउडर तैयार करना है। अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो यहाँ पे गुड़ को आप स्किप कर सकती हैं। यहाँ पे मैंने इस पाउडर को बनाने के लिए काले चने का यूज इसलिए किया है क्योंकि काला चना और तिल और यहाँ पे जो मैंने लिया है गुड़, ये सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स आपके शरीर से जुड़े बहुत सारी समस्याओं को दूर करेगा। क्योंकि यहाँ पे काला चना मैंने लिया है, काला चना प्रोटीन से भरपूर होता है, साथ ही साथ इसमें आयरन भी भरपूर मात्रा में होती है क्योंकि यह हमारे शरीर के हीमोग्लोबिन के स्तर को बेहतर बनाने में मदद करता है। और ख़ासतौर से जो लोग शाकाहारी हैं तो वो अपने शरीर में प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए चने का सेवन कर सकते हैं क्योंकि ये हमारे शरीर में जो प्रोटीन की कमी होती है उसको भरपाई करने के लिए बेस्ट फूड माना जाता है। उसके बाद मैंने लिया है तेल, क्योंकि सफ़ेद तिल भी हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। सफ़ेद तिल इम्यूनिटी बढ़ाने में, बीमारियों से बचाने में, साथ ही साथ हमारे स्किन को स्मूथ बनाने में काफ़ी मदद करता है। साथ ही ये हमारे हेल्थ को भी सुधारने में मदद करता है। यह एनर्जी का एक बहुत ही बेहतरीन सोर्स है और वेट को कंट्रोल करने में काफ़ी सहायक होता है। सर्दियों में शरीर को ठंड से बचाने के लिए ये तिल यहाँ पे बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है, तो इसलिए गर्म तासीर वाले फूड्स को अपने डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है गुड़। गुड़ खाने से शरीर की हड्डियाँ मजबूत हो जाती हैं। कैल्शियम, फास्फोरस जैसे पोषक तत्व की मौजूदगी की वजह से गुड़ हड्डियों के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। साथ ही साथ ये हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है और गुड़ खाने से आपके हीमोग्लोबिन जो है एक बैलेंस में रहता है। तो अब चलिए इनका पाउडर बनाते हैं। तो इससे सबसे पहले हम एक पॉट लेंगे और इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स को हम डाल लेंगे। गुड़ को आप कद्दूकस कर सकती हैं या छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ भी सकती हैं और इस तरह बहुत ही स्मूथ सा इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए बहुत ही बेहतरीन पेस्ट है। अगर आपको लगे कि नहीं ये पाउडर थोड़ा सा ठीक है या खुरदुरा लग रहा है तो आप यहाँ पे इसे थोड़ा सा छान भी सकती हैं। यहाँ पे ये बहुत ही चिकना बना था इसलिए मैंने इस पाउडर को छाना नहीं है। अब इसे किस क्वांटिटी में देना है ये आपके क्वेश्चन रहते हैं। तो सबसे पहले तो इसे बिल्कुल गर्म दूध में आपको बनाना है, ये मैं आपको बता दूं। इसको बनाने के लिए आप ठंडे दूध का यूज नहीं कीजिए, दूध थोड़ा सा गर्म होना चाहिए और नहीं तो आप इसे 2 चम्मच डाल के उबाल भी सकती हैं। आप इसमें हम डालेंगे, अगर आप 10 साल तक के बच्चों को दे रही हैं तो इसमें आप 1 चम्मच ही पाउडर ऐड कीजिए और अगर आप 10 साल से बड़े लोगों को दे रही हैं तो 2 चम्मच पाउडर आपको ऐड करना है। ये देखिए अगर आप वर्कआउट करती हैं, जिम जाते हैं तो ये जिम जाने से पहले आप इसको अगर आप सुबह मॉर्निंग में लेती हैं तो पूरे दिन आपको बिल्कुल सुस्ती नहीं लगेगी, एकदम चुस्त दुरुस्त महसूस करेंगी और ये बहुत ही एनर्जेबल ड्रिंक है। आप इसे लेके देखिएगा आपको फ़र्क नजर आएगा। तो इस तरह के पाउडर बना के और ये बिल्कुल महीना दिन तक ख़राब नहीं होगा। एयर टाइट कंटेनर में आप डाल सकती हैं और इसे आप डेली यूज़ कर सकती हैं क्योंकि कोई ना कोई पाउडर तो आप बच्चों को दूध में देती ही हैं या खुद भी आप लेती हैं। तो ऐसे में इस पाउडर का आप सेवन कीजिए, आप बिल्कुल फिट महसूस करेंगे, आपको किसी भी तरह की समस्या नहीं होगी। बनाना भी बहुत आसान है और इसे एयर टाइट कंटेनर में डाल के और महीनों इंजॉय कीजिए। तो आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल नीलम सी को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह अच्छे और यूनिक वीडियो देखने के लिए। तो चलिए इसी तरह और भी अच्छे यूनिक वीडियो लेके आपसे फिर मिलेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। बाय, टेक केयर।